तो तू क्या करे? अरे एक बात की दो बातें क्या कर रहे हो तू क्या? यार? घोड़ा खोल देंगे, पानी पिया देंगे, घाट डाल देंगे, फिर तू ऐसे ही मत करे हो। देख तू मेरे बड्डो भैया, मैं तेरे छोटो भैया। हे छोटो भैया, चल चल घोड़ा खोल दे मैंने। चल घोड़ा खोल दे। अरे ना दोनों ने तई तेरी रे लगाई, चल के सीध हमारे ताल की दवाई। घोड़ा तय पानी में छोड़े, दोनों भैया आपस में बतलावे, अरे का पानी पियो रे घोड़न में। भैया ये जो बता, मैंने घोड़ा छोड़ दे, और ये आज पानी में मुंह क्यों ना डाल रहे? पहले जो जाके जो तलाश कर जा में का बात है। पानी पिए कांटे, पानी गंदो है। पूरा सही कह रहे हो, जा में सतुआ से घोड़े डोलने से देख ले हैं? तेरे सामने पानी गंदो करो करने मालूम कर। तो यार मालूम कर का पानी गंदो किन्ने करवे? तू ही मालूम कर, तुझे से पहलवान है यार। यार मैं तो बहुत बड्डो बड़ो पहलवान हूँ। कि तो बटू पहलवान है। इतनो बड्डो पहलवानों में धारा सिंह को बाप। और आज तक हमारी टक्कर पे कोई आओ ही ना, जिला बधाइयों में। आवे कोई है और का मालूम करो क्या बाबा गोछा मारे हो? तुमने करो पानी गंदो? ये तो मना कर रहे हैं। अरे बता क्यों ना रहे हो? अरे बे मना कर रहे हैं यार, नौकर हम ना करो। इतवाने से पूछिए भैया, पूछ। ए भैया तुमने करो पानी गंदो? जीव मना कर रहे हैं यार फिर किन करो पानी गंदो? इधर देखिए, ओ तेरी, ये है पानी गंदे करने का कस्टमर। तू इतने बेते तलाश करवा रहे हो और खास आदमी को ना देख रहे हो। देख रहे पानी गंदा किया है इसने, इसने किया है। और ये एक बात था, यार आंखें से देख रहे हो, नेको हाल कितने को नहीं रहो। आदमी के लौफा हुआ है। अरे मोदी गतिया, अबे मोदी की सरकार में कहीं मारी डोल रही है। हाँ काऊ ने अबे बाजरा पब रहे हैं हरियाई के, काऊ ने लहू बना के ठाड़ू कर दो। ये जो बता है, लव हो तो जाए पलक क्यों चलता है, पलक चल रहा है यार। सास के पलंगन को तो अबे सिस्टम कंप्यूटर द्वारा चला देते, कंप्यूटर द्वारा। हाँ कंप्यूटर तुम चल जाता है। तू अबे हाल तो गुड़िया ले ले, गुड्डा ले ले, कंप्यूटर द्वारा चलेंगे। तो मैं जा टटो के देख ले हूँ। टटो के देख ले। अरे तेरी, मैं तो कहा कहीं देख ले, लहू गाड़ दो वो काऊ ने। लहो ना है, आदमी है, मक्कार है, एक तरकीब है। ऐसी ऐसो पुर्जा बता जाके शरीर को, जो कि मैं जैसे ही जाके शरीर को कोई पुर्जा पकड़ो जो एकदम फड़क पुर्जा तो है, बता। जाकी नाक में उंगलिया कर दे। जे बात सही कही, अगर सांस लेवो तो बेटा छींक। हाँ सही है, हाँ मैं करके देख रहा हूँ, और तू रामफल में गोली डाल के तैयार रखिए। सही है। देख, अरे वो बंदूक ले आओ। बंदूक सास के, अबे मोदी की सरकार चल रही है, मुचरका भरे हुए हैं, जमा कर दो। तो गए तलवार, तलवार धरी हुई तो तलवार को काटे हो तू या कैसे? मेरे जब लड़ाई हुई तो है सकत हुआ। कोई बात ना, मैं नाक मोगरिया करके देख रहा हूँ। अरे आदमी तू बजरवानी है। सही कह रहे हो, बैरवानी तो खैर मैं ना घर के वो आदमी है। आदमी और जाकी एती हिम्मत तो करे का मैंने पानी गंदो करो यार। रुबाब में रबाब से बात कर जाते हैं। रुबाब से? हाँ अच्छा अरे रुक जा। क्या रे राजा बुद्ध के नौकर, तेरे तेरे काफर बेला वैना फेरे रे भांजी के दीप। अरे यार डरप गई तो डर भगो लागते है। डरप को मैंने तो कह दी, आज तक मेरे मुकाबले में कोई आओ ही ना है बदाऊं जिला में। आपको दोबारा फिर के दोबारा कह के देखो, मैं आज जाना अंसुरी करते ही। हाँ कह रहे राजा बुद्ध के नौकर तेरे तेने काफर बेले बहुना फेरे रे भांजी के दी तो। अरे तेरे गांव में लठिया करते
उधारो बिल्ला दूर गिरे हो तो तारी भेजाई और का चल के राजा बुद्ध के लोग तेरे कह रहे काफर वाले वही ना फेरे तेरे काम में लठिया करता डरप गो तू तो डर भैया वो तू तो डर भैया तू ये अब कैसे कहो फिर के राजा बुद्ध के लोग तेरे कह रहे काफर वाले वही ना फेरे तेरे काम में लठिया करता डरप गो डर बनाएगा मक्कार है अब तिवाड़ा के तिवाड़ा के सास को सब साई में नहीं रह लगे तिवाड़ा के बगे राजा बुद्ध के लोग तेरे काफर वाले भी पावई ना पकड़ के राब मार घुसा प्राण निकार भर बच्चे के ताल में डार एक एक कर दई चलती होलिया कछ मारे भजाए एक एक गलिंदा दई सावर की अरे मार मार करे भमर ताल पे नौकर बच्चों तई बुद्ध को लाए तई पकड़ो ते दुआरे फिर नौकर को काफर मोत या जो चाहिए कहा गाली तुम दे रहे हम आज तक गाड़ी काउ देते ही ना फिर गाली कौन दे रहा था हमारे मुंह को का गाड़ी देना हो फिर गाली को फिर किसने कहा भी सामने काफर किसने कहा काफर आपने कहा था अच्छा हाँ तो गाली आप दे रहे थे हाँ हम नहीं दई अच्छा आपको बड़ा पहलवान सुना है मैंने भी वैसे हे तो अब ना रहे कछ अच्छा चलो ठीक है रहे हाँ तो आपके लिए मैं आज बहुत बड़ा इनाम देना चाहता हूँ ऐसो कैसो जो आपने अगर काफर कहा हो आपने तो आपके लिए इनाम मिलेगा हाँ हम नहीं गई अच्छा पहले झटका हम ही तो आए अच्छा इनाम क्या चाहते हो तुम आज हैं? इनाम गरीब आदमी है 1 लाख रुपए दे दियो चलो 1 लाख रुपए मिल जाएंगे बहुत बढ़िया आदमी साहब आपने कम से कम से तो समझी और एक काम और करियो क्या 2 रोटी को हिल्लो करा दियो चलो 2 रोटी को हिलो है जाओ हैं है जाओ ले बहनो यू एक है बोलो और ये समस्तपुर के रहने वाले कुंवरपाल सिंह नेक से ढुलैत के बहनोई साहब ये 20 रुपया ले रहा है तेरी जोड़ी बनिया रे सारे बहनोई की द्वारे फूलिया रे ये फुलवार इनाम तो मैं दे दूंगा लेकिन इनाम लेने में आपके लिए कोई शर्त है बताइए 3 बोली बोलनी होंगी हम बोले 4 तो बोलो 1 बोलो 2 बोलो 3 अरे यार सोना जन्म बोले कोई मैया ने काफर वो तेरे दे तो कहा और तेरी हिम्मत बहुत बड़ी और तेरी हिम्मत बहुत बड़ी काफर मोते चाहिए कहा आज न जिंदा बैरिए छोड़ो तेरी चली हिम्मत ये साले काफर कह रहा था जाई ना कहिए भैया राष्ट्रपति होंगे उनने कही हुई मैं कहूँ के तो अब क्या करोगे तुम बताए जय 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 और बुद्धते मन शर्मैया और रहुआ को तुम नाम बता के भमर ताल को अइयो और रहुआ को तुम नाम बता के भमर ताल को अइयो
को बता, अरे बाल लोकर मारे भमर ताल पे, खबर के नाते अरे तुमको छोड़ लो, खबर बात बुध को रे पहुंचाए, जल्दी चले जाओ भमर ताल पे, ना पैरिया जिंदा छोड़ूंगा। सद्दाम हुसैन निवासी कोटा के रहने वाले, ये भी 10 रुपया दे रहे हैं। त्यारी जोड़ी बनी रे बेटा बेटी की, तो द्वारे फूल रे फुलवार, और ये पढ़ो लिखे रहने वाले पुष्पंदर 50 रुपया और 50 रुपया हमारे भतीजे कुंवरपाल बिचौला की ओर से। ये दोनों सारे बहनोई 100 रुपये ले रहे हैं दूध पीने के लिए, हमने बार बार धन्यवाद दें। और ये संजीव श्रीवास्तव पिनौनी के रहने वाले, ये 10 रुपया दे रहे हैं। अरे जोड़ा बना रे दोना पे ता सब दिन भरे रे रहे भर, ना कोई अमरो भोरे दुनिया में, ना कोई दीबे बरस हजार, आना जाना हमेशा कहियो, क्या जो कबू बंदन हो न कुनार। आप जाइए और राजा बुद्ध के पास जाकर खबर कर देना कि 12 मल उस भमर ताल पे मार दिए, और आपके लिए तो मैं खबर के नाम से छोड़ रहा हूं। और खबर पकड़ने वाले मुनीश 20 रुपया और 20 रुपया कोठे के रहने वाले राजपाल, दोनों सज्जन 40 रुपये दे रहे हैं, हमने बार बार धन्यवाद। और 10 रुपया जयदेव मौर्य साहब निवासी पिनौनी के रहने वाले, ये 10 रुपया दे रहे हैं। अरे चल जाइयो चौखटा भैया, अरे मलिया मलिया गिरते, और सुजान पकड़ने वाले 20 रुपया वीरेश, तीना प्रेमी 60 रुपये दे रहे हैं। जोड़ा रे बना रे तेरे तीना ये प्रेम, अरे द्वारे पे पूरी रे रहेगी, राजा बुद्ध को एक नौकर बच गया, उसने कह दी रहत के तेरी के रहत बाने तारे बारे मल मार डाले, और तेरी को नहीं पता खाने में और गाने में मस्त है, और तेली खाने में और गाने में मस्त। आज तक तुमने ढोला सुनो होगो, कल्याण सिंह, उदयराज सिंह, भारत सिंह, सूर्यभान सिंह, अरे थोड़ी थोड़ी पे पता भैया भैंसिया पे पर गई,
बेड़ा पर गए बात बिगड़ गई। जब मेहमान सास घर आयो 2 रुपया को पूरो लायो। बाकी सासुल बिछाए दो लड़का, बाकी सरजन गली बिछाई। अरे करा ए राठौरी, मैं ठारो जाठौरी। जाठौरी जो ठाड़े हो, हाँ फिर तुम्हारे कुलवाड़े में कोई तुम्हारा नौकर रह गया है? नौकर रहो तो मैं परोसा ले जाऊंगा। हमें परोसा चक्कर में है। और साथ में तू तो हिस्सा चक्कर में, मैं परोसा के चक्कर में हो। तेरे नौकर ने जन्म गुजारे 12 मलमल भमताल में मारे, कछ मारे बजाए, एक की तक कट्टे हुलिया, 2 के गले में डाली साहब रखी हुलिया। तो लिखारो हम निकालेंगे। तुमसे तो दिल मिलो वो गरीब गरीब ने कोई मिले हो ऐसा को ना है। तो लिखारो भले बात जो तुमने इतना मूड पर चढ़ा लो नौकर, हैं इतना सिर पर सड़ा रखा है कि मेरे 12 मल मार डाले, और चुप करे 12 आदमी कैसे मार दे, उसने मार दिए। भले बात सब मैं क्या करो। तू क्या करे? हाँ तुम लिखारो तुम पिटोए, को तुम्हारे नौकर ने गलती करी है, हाँ। तुम पिटोए एक काम कर, तू तो 10 जूता मार ले, बिचौले ही मार ले यार। हैं? तो पिटा तैयार हो। तो ये लिखा रहो सावन, हैं? सावन लिखा रहो। तुम लिखारो चलो हाथ हम लगवा देंगे। दो के 4 2 के 5 राजा बुद्ध गए जोर लगाओ। जो अगर सावन लाल करी तल पे गाओ पछुआ। अब क्या होना चाहिए? हमारा मौका नहीं है। जी महाराज, अरे बुधने चतर करिए रे नैना, मेरे मल्ल बचे गोनाए, तेलिया पिंगुल पीठ बचेना। जन बच्चा से कुलवाड़े में तो लगवाए दिन वो फांसी। रउआ बढ़ गए तुम कुलवाड़े में, राजन रे नजर में ना खाल कड़ा के तरी फोटो भर बारी, फेरी खलगा में दिपजो जो कमल सुने मीरू बच्चे गोरे। और चिड़ियो धन घेरिया, और चिड़ियो धन घेरिया। अरे अर्जुन की आज सभा, और तुमने थोड़ी सी देर में बता दी जा दुनिया की।
बच सकते हो, पूरे कुलवाड़े को मार दूंगो ना, एक ही विधि है। क्या उसने गलती करी है काफी, हमारे ताल को बुला लिया, हसूल करवा दे, बाकी गुनाह माफ कर दूंगो, बात दे दूंगो।